بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما علمناه الشعر وما ينبغي له محترم معزز مہمان جناب خالد عمر صاحب میرے محترم دوست ڈاکٹر اشراف انجم صاحب اور میرے دل سے بہت قریب اس کتاب کے مصنف کتاب کے مؤلف شاعر اقبال حمید صاحب بزم میں موجود شعرا مرتبہ حضرات علماء حضرات شاعری یہ ادب کی ایک یہ صنف ادب کی ایک قسم ہے لفظ ادب میں نے تلاش کیا تو ایک حدیث پاک کے لفظ میں ادب مل گیا چلیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں اس لیے کہ پوری محفل اختتام پر پہنچی برکت کے طور پر حدیث پڑھی لیجیے حدیث کے ساتھ وعن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ قال اوصانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی عشر کلمات لا تشرك بالله شيئا وان قتلت وحرقت ولا تعقن والديك فان امراك ان تخرج من اهلك ومالك ولا تتركن صلاه مكتوبه متعمدا فان من ترك الصلاه متعمدا فقد بريئ من ذمه الله ولا تشربن خمرا فانه راس كل فاحشه واياك والمعصيه فان بالمعصيه حل سخط الله عز وجل واياك والفرار من الزحف وان هلك الناس وان اصاب الناس موتان وانت فيهم فاسكت وانفق على عيالك من قولك ولا ترفع عنهم عصاك ادبا واخفهم في الله رواه احمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو مسند احمد کے اندر جو کہ حدیث کی کتاب ہے اس حدیث پاک کو اسی لائے چلیے حدیث کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں حضرت معاذ بن جبل اس حدیث کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ میرے خلیل میرے دوست میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 10 باتوں کی تلقین فرمائی وصیت کی پہلی کہ اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا اگر تجھے قتل کر دیا جائے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے زندہ جلا دیا جائے شرک مت کرنا بہت بڑا گناہ ہے اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں دوسرے اپنے والدین کی نافرمانی نہ کرنا اگر وہ تجھے اپنے گھر سے اور مال سے بے دخل کر باہر جا نکل جا اپنا مال چھوڑ دے اپنا گھر چھوڑ دے نکل جا تو چپ چاپ نکل جاؤ اور اپنے والدین کی نافرمانی نہ کرو اور دیکھو جان بوجھ کر کے فرض نماز مت چھوڑو اس لیے کہ جس آدمی نے جان بوجھ کر کے فرض کی نماز چھوڑ دی اللہ کی ذمہ داری اس کے اوپر سے اٹھی اور دیکھو شراب مت پینا ولا تشربن خمرا فإن راس كل فاحشة تمام بے حیائیوں کی جڑ ہے اس کے بعد کہا گیا کہ ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ کی نافرمانی سے ڈرو اس لیے کہ جب اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے تو اللہ کا غضب آنا ضرور فإن فی المعصیۃ حل سخط اللہ آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں گناہ پر گناہ کیے چلے جاؤں گا اور میری گرفت نہیں ہوگی میری پکڑ نہیں ہوگی اسے ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ اگر معصیت سے باز نہیں آئے تو اللہ
अंदर एक चैप्टर किताबुल अदब को जरूर रखा है, खासतौर से हजरत इमाम बुखारी और इसी तरीके से इमाम मुस्लिम और दीगर कुतुब सित्ता के जो मुहद्दिसीन हैं उन्होंने। अदब का मतलब क्या है वो बताना है। अरबी में अदब का मतलब होता है मलकतु तासिब मन कानत फीह अम्मा यशीन। अदब ऐसे मलका का नाम है कि ये मलका जिस आदमी के अंदर आ जाए, अदब ऐसा मलका है कि ये अदब का मलका जिस आदमी के अंदर आ जाए तो ऐब लगाने वाली चीजों से ये अदब उसको बचा, वो आदमी बच जाए। यानी अदब ऐसी चीज है, ऐसे मलके का नाम है कि अगर वो मलका किसी इंसान के अंदर आ जाए तो उसको ऐब लगाने वाली चीजों से ये अदब उसको महफूज कर देगा। मलका किसे बोलते हैं? उसको अंग्रेजी में आप कह सकते हैं स्पेशल एबिलिटी, दैट इज कॉल्ड मलका। स्पेशल एबिलिटी होती है उसको मलका कहते हैं। और मलका कहते हैं सिफतुन रासिखतुन फिन नफ्स, यानी ऐसी एटीट्यूड, ऐसी सिफत जो डीप रूटेड हो, डीप रूटेड इन द सोल, यानी रूह के अंदर, नफ्स के अंदर बिल्कुल गहराइयों में चली गई हो, सिफतुन रासिखतुन फिन नफ्स, उसको मलका कहते हैं। यानी इसका मतलब यह है कि हर कोई आदमी कलम उठा ले और अदीब बन जाए, हर आदमी कलम उठा ले कलम बर्दाश्त शायर बन जाए, ऐसा नहीं होता, बल्कि एक मलक रासिखा नफ्स में होना जरूरी है। और ये मारसा और मुताबलत की बुनियाद पर ही आता है। 24 घंटे के अंदर घंटों के अंदर न कोई शायर बनता है और न कोई अदीब। ये थी अदब की तारीफ। फन शेर सुखन के अंदर अदब की तारीफ यह है, वो कलाम मौजू जिसके अंदर नाजुक ख्यालात की, नाजुक जज्बात की अक्कासी और मतालिब आलिया और मकासिद सामिया की तर्जमानी की गई। और एक बात याद रखें कि अब अदब की तारीफ के बाद अगर इसकी पहली तकसीम कर ले, एक तामीरी अदब, एक तकरीबी अदब। तामीरी अदब इसकी मत और इसकी हौसला अफजाई शायरी ने की, शरीयत उसका हौसला अफजाई मौजूद है। और तखरीबी अदब शरीयत इसकी मसम्मत करती। तो अदब की दो किस्में, तामीरी अदब और तखरीबी अदब। तामीरी अदब की हौसला अफजाई शरीयत के अंदर मौजूद है, तखरीबी अदब की हौसला अफजाई नहीं बल्कि हौसला शिकनी उसकी मसम्मत की गई। ये अदब की पहली तकसीम है, तामीरी अदब और तखरीबी अदब। अदब की दूसरी तकसीम नस्र और नस्र की तरफ है। नस्र लिखना बहुत आसान है, अब लिखता चला जाए, लिखता चला जाए, अपने जज्बात को लफ्जों में ढालता चला जाए, बहुत आसान है। लेकिन उसके मुकाबले में नस्र बहुत मुश्किल अमर है, इसलिए कि नस्र के अंदर एक पूरे दरिया को उसे में बंद करना होता है और साथ साथ फिक्र की पाकीज़गी जितनी ज्यादा होगी शायरी उतनी ज्यादा अच्छी होगी और वो शायर उतना ही ज्यादा अच्छा होगा जिसकी शायरी में फिक्र की पाकीज़गी जितनी ज्यादा हो। आमतौर पर यह कहते हुए सुना गया है कि भाई उसने किरदार, उसने गुफ्तार, अमाना, दयानत, बुजुर्गी, हक परस्ती, इन सारी चीजों का शायरी के अंदर मौजूद रहना दर हकीकत शायरी के मैयार को गिरा देता है। मैं ऐसे मुतैया ने अदब से सवाल करता हूं, क्या ये बुजुर्गी, हक परस्ती, अमाना, दयानत, फिक्र की पाकीज़गी ऐसे अनासिर हैं कि जिनकी वजह से अदब मुस्तमहिल, बसमुर्दा और गिरावट का शिकार हो जाता है? मैं तो ये कहूं कि जो शेर फिक्री पाकीज़गी से आरी हो वो शेर कहलाने के मुस्तहिक नहीं, शेर कहलाने का मुस्तहिक ही नहीं है। खुलासा ये कि शेर वही शेर है जिसके अंदर फिक्र की पाकीज़गी और शाइस्तगी मौजूद हो। जो शेर शाइस्तगी और पाकीज़गी से खाली हो दर हकीकत वो शेर शेर कहलाने का हक नहीं रखता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात पर हजरत हसन इब्न साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जो शेर कहा वो शेर आपके सामने पेश करके इकबाल नज़ीर का ख्याल शेर के ताल्लुक से मैं अर्ज कर दूं। हसन इब्न साबित शायर रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर, आपकी वफात हसन लाया इन्होंने पूरा मज़ीर लिखा, मैंने दीवान हसन इब्न साबित पूरी की
कि माँ बाप आईनी का ला तनामु का अन्नमा माँ बाप आईनी का ला तनामु का अन्नमा कोहलत बे कोहली कोहलत माँ की हा बे कोहली अरमदी कहते हैं कि क्या हो गया है कि तेरी आंखों से नींद चबुत हो गई, नींद भाग गई, तुझे नींद ही नहीं आ रही। मां बालू आई नहीं कर रहा था ना, क्या बात है कि तेरी आंखों से नींद उड़ गई है, आंखों से नींद चबुत हो गई है। कहन नम ऐसा लगता है कि कोहेलक महा की हा बे कोहली अरमदी, ऐसा लगता है कहीं ऐसा तो नहीं कि तेरी आंखों के कोशों में दर्द का सुरमा फेर दिया गया। दर्द का सुरमा फेर देने का जो ख्याल है इतना अजीबोगरीब ख्याल है कि विचार नहीं होते। इकबाल नजीर ने कहा कि मेरे वजूद की तफसील कौन लिखेगा, मेरे वजूद की तफसील कौन लिखेगा, सरापा दर्द हूं, लफ्जों में बढ़ नहीं सकता। तहकीक बयान करना चाहते हैं कि दर्द एक कैफियत का नाम है और कैफियत को लफ्जों का लिबास नहीं पहनाया जा सकता। मेरे वजूद की तफसील कौन लिखेगा, सरापा दर्द। वहां पर कहा गया कि आंखों में दर्द का सुरमा फेर दिया गया है। ख्याल की बारीकी देखिए कि मेरे वजूद की तफसील कौन लिखेगा, सरापा दर्द हूं, लफ्जों में बढ़ नहीं सकता। अब इस सर्विस लिखे जाने के लिए ये पूरा का पूरा मिसरा, असल में शेर फहमी का मेरा एक मखसूस अंदाज है, मैं शेर को अपने नुक्ते नजर से देखता हूँ। मेरा खास रुकाव है शेर को परखने का, शेर को देखने का और शेर को समझने का। बहुत ही खूबसूरत शेर है कि पूरा वजूद ही पूरा सरापा ही दर्द बन गया है। जाहिर है तफसीर लिखना मवाल है, इसलिए कि तफसीर किस चीज की लिखी जाएगी, कैफियत तो लफ्जों में बयान करना मुमकिन है, तो दर्द की तफसीर मुमकिन कैसे। मेरे वजूद की तफसीर कौन लिखेगा, सरापा दर्द लफ्जों में बढ़ नहीं सकता। और एक बात और, ये कुरान हकीम के बारे में कहा गया कि ये नूर है, ये नशीद खान का सरवार। देखिए आपने शायद इस तरीके का सरवार किसी किताब के ऊपर देखा हो, किसी किताब का सरवार कैसा हो। यहां देखिए एक नबात है, मैं अपने बोलने का अंदाज है समझने की कोशिश की, एक नबात है और उस नबात के कई वर्ग है। सर सबसे एक नबात, एक पौधा, उसके मुख्तलिफ औराद और एक पत्ती के ऊपर एक वर्ग के ऊपर सितारा वश एक शय दुरुशा रक्षिंदा और है और झिलमिलाने हकीकत। एक पत्ती के ऊपर सितारा वश एक शय का झिलमिलाता हुआ दिखाना तहकीकत इकबाल नजीर की शायरी की थीम और उसके मौजू का खूबसूरत तलाशुम है। यानी वो बयान करना चाहते हैं कि इसको मत जानो फकत अल्फाज की जादूगरी, इसको मत जानो फकत अल्फाज की जादूगरी, शायरी है तीरनी में नूर फैला लिखना, जिसे हर पत्ती पर वो रोशनी नहीं है। इसी तरीके से एक ही पत्ती के ऊपर रोशनी है तो हर शेर रोशन नहीं हुआ करता। इसको मत जानो फकत अल्फाज की जादूगरी, शायरी है तीरगी में नूर फैलाने का नाम। तहकीकत सरवार के एक पत्ती के ऊपर जो ये झिलमिलाता हुआ सा तारा है, ये उनकी शायरी के मौसू का एक खूबसूरत तलाजुमा। और वो जहां बात करते हैं रोशनी की बात करते हैं, महबूब के सरापा का बयान और जिक्र तो बहुत सारे अशआर में हमने पढ़ा, गालिब से लेकर के मीर, मीर से लेकर दाग सौदा और अर्श मलसियानी जलील मारकपुरी, इन सबको हमने पढ़ा। लेकिन फिक्र की पाकीज़गी देखिए, एक बात कह रहे हैं कि हया की फूट रही थी किरण तेरे रुख से, यह है महबूब के चेहरे का बयान नहीं है बल्कि औरत का जो सबसे कीमती जेवर और गहना होता है हया। कुरान हकीम में इसका मुश्तक मौजूद है, इस्तहया कहते हैं। ये देखिए फिक्र की पाकीज़गी देखिए, सरापा से कोई बहस नहीं, हया की फूट रही थी किरण तेरे रुख से, मेरी नजर घुमा चल बे सहर का हुआ, इसको शायरी कहते हैं।
इसको शायरी कहते हैं। हया की फूट रही थी किरण तेरे रुख से मेरी नजर घुमा जलवे सहर का हुआ। हकीकत इस तरीके की शायरी शायरी कहलाने के हकदार है, शायरी कहे जाने के मुस्तहिक है। इसी तरीके से आप देखेंगे कि गालिब यहां इस्तियारात, तलाजुमात, अल्फाज़ो तराकीब और उसके अंदर बारीकियां और लताफत पैदा करना। मैंने ये देखा कि नासिख जिसका हवाला खुद गालिब ने दिया, दीवाने नासिख पढ़ने के बाद मुझे अंदाजा हुआ कि पूरी किताब अल्फाज़ो तराकीब का हैबत खड़ा है। मैं उसे अल्फाज़ो तराकीब का हैबत दीवाने नासिक के साथ साथ अगर आप देवाने बेदी पढ़ें, एक तरफ तो नासिक है कि पूरी ईमान की अल्फाज़ो तराकीब का हैबत कदा अल्फाज़ो तराकीब भी आपको, और अगर आपको माना की लताफत और उसकी गहराई और गहराई देखनी हो तो हजरत बेदी को देखिए। माना इतना गहरा होता है कि अंगुष्ट इदराक के तलब्बुस से मुहावरा होता है, अंगुष्ट इदराक अपनी गिरफ्त में नहीं ले सकते, लताफत होती उनकी शायरी के अंदर। लेकिन आप देखेंगे कि इकबाल नजीर के यहां तराकीब भी बहुत खूबसूरत है, माना की लताफत भी आपको मिलेगी, हुस्ना फरीनी भी मिलेगी। जोश तुम्हें पढ़ रहा था, एक शेर बड़ा अच्छा लगा, तरकीब देखिए, तरकीब का शिको और फिर उसका मुआसना और मुकासा करते हुए इकबाल नजीर के एक शेर देखिए, पहले जोश का वो शेर देखो। वो कहता है कि डसनले पस्तिए हमसाए दिए पूरो मलख, कितनी मुश्किल तरीके डसनल, एक सादी सी बात को उसने घुमा फिरा कर कहा है। वो ये कहना चाह रहा है कि भाई रेंगते हुए लोगों के साथ रहने से आपको बुलंदी नहीं मिल सकती, जो आदमी चुंबी के साथ रहेगा वो रेंगा ही सीखेगा, बुलंदी क्या रहे। एक सीधी सादी हकीकत तो उसने घुमा फिरा करके कुर्सी को और सबसे जमा पहना है, बात बिल्कुल सीधी सादी। क्या कहा उसने, हम साए दिए पूरो मलख, अगर आप चिंटी की हम साएगी में रहते हैं, चिंटी के जवाब में रहते हैं, आप चिंटी के पड़ोसी हैं, आप बुलंदी क्या जाएंगे, डसने डसने की आप कोई नहीं, डसने पस्ती है हम साए दिए पूरो मलख, औचे औरंगे सुलेमा से पुकारो, औचे औरंगे सुलेमा की तरकीब देख रहे हैं, ये तरकीब औचे औरंगे सुलेमा, ये खूबसूरत तरकीब जोशियां। इकबाल को देखिए, वो कभी खुल ना सका चश्मे जहां पर इकबाल, लफ्जों का शिको दे गया, वो कभी खुल ना सका चश्मे जहां पर इकबाल, हुस्न मरहूने तकाजाए हया था शायद। अब औरंग तख्त औचे औरंग सुलेमा देखे और मरहूने तकाजाए हया देखे, मेरा ख्याल है कि ये तरकीब जोश की तरकीब को बढ़ाई है। तो मेरा नुकता नजर, मेरा लुकआउट है पढ़ने का, क्या कहा उसने, हम साए दिए मूरो मलख, औचे औरंगे सुलेमा से पुकारो मुझको, ये कहते हैं वो कभी खुल न सका चश्मे जहां पर इकबाल, हुस्न मरहूने तकाजाए हया था शायद। आप किताब पढ़िए और लुत्फ लेते जाइए, बहुत ही प्यारी किताब है, बार बार पढ़ने की चाहिए, एक अजीब और तरीके की शायरी। और ये इकबाल नजीर की शायरी का वस्फ मुमताज है कि इनके यहां अकीदे में इनहराफ कहीं नहीं मिलेगा, इल्ला माशाल्लाह, कहीं अगर मिल भी जाए कोई सकम तो ताबी की गुंजाइश है, मेरे नजर उसकी ताबी की जा सकती, फिक्री की पाकी सी अकीदा बिल्कुल साहिब, राय पेश करते हैं, कोई ख्याल पेश करते हैं, बहुत ही चचा खुला ख्याल, बहुत ही मुतवासिन, कहीं आप इस बैलेंस नहीं देखें। और जहां तक माना की लताफत की बात है, रूह की गहराइयों में उतर जाने वाले दो अशआर में पेश करता हूं। शेर एक है, शिद्दत गम से झुलसते हुए बहकर के लिए, ये जबान गालिब सौदा की और अर्श मजियानी वगैरह की जबान है, कहते हैं कि शिद्दत गम से झुलसते हुए बहकर के लिए तुमने अच्छा किया शबनम की रिदा ले आए,
जवाब नहीं है। मैं तो कहता हूं कि इनके एक एक शेर के ऊपर ये जो आजकल लोग शायरी कर रहे हैं कि पूरी पूरी दीवान, मेरा ख्याल है कि वो नजर उतारते हैं ना, नजर उतार देने के बाद देखते जाने किताब में। जी शिद्दत गम से झुलसते हुए टाइगर के लिए तुमने अच्छा किया, शबनम की रेता दे आए। मैं कहता हूं अगर तफसीर करने के लिए कह दिया जाए, तशरीह करने के लिए कह दिया जाए कि शिद्दत गम से झुलसते हुए टाइगर के लिए सिर्फ शबनम की रेता क्यों मांगी, ये कह दिया जाता कि पानी उड़ेल दो ला करके, पानी उड़ेल दो, बिल्कुल शेर दो कौड़ी का हो जाता अगर शबनम की रेता ना हो। शेर समझने की कोशिश करें, शेर सबको ही नहीं समझता है, अब से रक्त पैदा करेंगे तो बात समझ जाएगी। तो शिद्दत गम से झुलसते हुए टाइगर के लिए तुमने अच्छा किया, इतनी सादा जिदाते के बाद ना तुमने एक अच्छा मशवरा, तुमने अच्छा किया ना, प्यारा तो बोले जाए कि दाद दे दी जा सकती, तुमने अच्छा किया। शबनम की रेता ले आए। और एक शेर तो और भी काबिल इस्तेमाल है कि शहर की बातें तसन्नों से उत्तर होने लगी। आज जिस तरफ देखो बस आदमी बन रहा है कहीं हकीकत ने असली नबूत में तो है ही नहीं। इसका बहुत ही अफसोसनाक तजर्बा है जो ये पेश किया गया है कि शहर की बातें तसन्नों से उत्तर होने लगी। शहर की बातें तसन्नों से घुटन होने लगी, कोई तो दश्त की मासूम हवा ले आए। देख रहे हैं दश्त वो भी मासूम और इस मासूम जगह के अंदर रहने वाली हवा वो भी मासूम। बताने जा रहे हैं कि वो हवा जो लोगों के दरमियान रहती है, तसन्नों की हवा उसने पूरी की पूरी इखलास की फजा को मासूम करके रख दिया है। तो शहर थे, मैं सुनता था और उसके बाद पूरी किताब भी उन्होंने दी कि आप एक दफा फिर से ज्यादा फरमा लें, कुछ नई चीजें भी हैं, लिहाजा पेश किया। मैंने जरूरत का आखिर इनकी इस किताब का मुराजा किया, पढ़ा मैंने और पूरे वसूख और एतमाद के साथ कह सकता हूं कि ये किताब हर घर में जाने के लायक, बल्कि मोमिन का जुमला है, मोमिन को पढ़ाया, मोमिन का जुमला है कि एक दस्ते शक्कू है जो हर घर में जाने के लायक। और डॉक्टर अशफाक अतीक के कॉल के मुताबिक मैं उनके इस कॉल को नकल करके बात खत्म करूंगा कि दरहकीकत इकबाल नजीर की शायरी उनकी रूह से निकला हुआ एक नगमा है जो बरसों तक जमीन और आसमान फदा की इस फजाए बसीत के अंदर गूंजता रहेगा और लोग बराबर उनको उनके शेरों के तनाजों से जानते और समझते रहेंगे। ये थी उनकी शायरी के ऊपर एक हल्की सी गुफ्तगू, एक हल्का सा तबसरा। बकिया इस किताब के ऊपर मुझे हुक्म दिया गया कि मैं इस किताब के ऊपर मुकदमा लिखूँ, पेश लफ्ज लिखूँ। डॉक्टर अशफाक अमजुन का भी एक वकील मुकदमा शामिल है किताब का और मेरा मुकदमा भी है महरम हरम जल वह। आप इस किताब को पढ़ें और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने अजीज हाफिज अनायतुल्लाह साहब का कि वो भी यहाँ तशरीफ लाए। जबकि उन्होंने कहा था कि भाई मैं कहीं किसी प्रोग्राम में जाता वाता नहीं हूँ, लेकिन मैंने बाकायदा हुक्म तो नहीं दे सकता, लेकिन मैंने इस प्रोग्राम में आने के लिए बाकायदा उन्हें हुक्म दिया तो हुक्म प्लस गुजारिश हाजिर हुए हम इकबाल नजीर साहब की तरफ से। तो बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं आपका, शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर अशफाक अंजुम का जो मुकदमा है वो भी मेरे मुकदमे के बाद पढ़े जाने के काबिल है। इससे इकबाल नजीर की शायरी का पूरा मौजू, पूरी थीम अ
आपकी समझ में आ जाएगी थीम समझने के बाद। जैसे हजरत बेदी को इस वक्त तक नहीं समझ सकता जब तक उनकी शायरी को मौसू की शायरी को ठीक समझना है, वो एक लाइन नहीं समझ सकता जी इंग्लिश की शायरी। इसलिए ये दोनों आदमियों का पीर है, बाल का भी पीर है और गालिब का भी पीर है। और पीर बनने के लिए कोई छोटा मोटा आदमी पीर थोड़ी बनता है। इसका मतलब ये हुआ कि गालिब को जो अपनी बात कहनी थी, इसी तरीके से इकबाल को जो अपनी बात कहनी थी, उन मानी और मतालिक को बयान करने के लिए लफ्जों का जो कैनवास चाहिए था, लफ्जों का जो कैनवास मतलब था, वो सिर्फ बेदी ने आता और दोनों ने बेदी को अपना पीर माना। तो मैं ये कह रहा था कि बेदी की शायरी बहुत ही वक्ली शायरी है, गहरी शायरी है, और किसी शायर की शायरी को समझने के लिए उसकी शायरी की थीम और बहुत समझना जरूरी है। लिहाजा इन दोनों मुकदमों को पढ़ने के बाद, इस लफ्ज़ को पढ़ने के बाद आप इकबाल लतीफ़ की शायरी की थीम और मौ को समझ जाएंगे। और फिर हर एक हर शेर पढ़िए और लुत्फ़ आइए। बाखुदा वाना अलहम्दुलिल्लाह।